तो दोस्तों हमारा silhouettes, but I know things only heal with time. So I will strive to be a better man, and I will die following my every plan. सो है गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। तो गाइस आप सभी लोग आए हो आप एकदम मस्त होंगे। तो दोस्तों अभी सुबह के बज रहे हैं 8। तो अभी जस्ट मैं सो के उठाऊँ और चलो देखते हैं फिर बाहर का मौसम कैसा हो रहा है। चलो फिर चलते हैं बाहर पे, फिर एक बार बाहर का नज़ारा देखते हैं बढ़िया करके। तो भाई आज तो काफ़ी तेज़ धूप आई है बढ़िया करके। यहाँ देखो मौसम भी आज अच्छा हो रहा है बढ़िया करके। भाई इनकी टीम देखो, हिमांशु और सार्थक और संजय की टीम देखो। तो दोस्तों मैंने ना आजकल इसलिए व्लॉग नहीं बनाया क्योंकि आजकल घर पे काम चल रहा था और यहाँ देखो पूरे खेतों में पानी लगा हुआ है, क्योंकि 2-4 दिन बाद यहाँ पर गेहूँ बन गए तो पूरे खेतों में पानी लगा दिया। तो हमारे बगल के सब ने यहाँ पे पानी लगा दिया। तो हमने भी कल हमने पानी लगा दिया खेतों में बढ़िया करके। अब 2-4 दिन बाद ट्रैक्टर लगेगा, उसके बाद गेहूँ की बुआई हो जाएगी बढ़िया करके। Of all these thoughts that are stuck in my head, I'm sick of wishing I could just forgive and forget. I'm sick of all these thoughts that are stuck in my mind. तो दोस्तों इनकी रेस शुरू कराते हैं हम बढ़िया करके। तो ठीक है, 1 2 3 गो। अग्निवीर तो ना मैंने ना इन्हें यहाँ पर ना खेत में पूरा पानी पानी हो रखा है ना, और पैरों पे इनकी मिट्टी मिट्टी लग गई। तो मैंने इनको भगाने के चक्कर में ना इन्हें मैंने दौड़ा दिया बढ़िया करके। तो मैंने एक बार भगाया, फिर दोबारा आ गया देखो, पहले दोबारा पहुँच गया खेतों में। उसके पैरों का देखो क्या हो रखा है। चलो दोस्तों चलते, फिर मम्मी ने नाश्ता बना दिया, अब नाश्ता करते बढ़िया करके। हाँ सुखा हुआ तो वहाँ पे खेल लो। तो दोस्तों हमारा नाश्ता रेडी हो चुका है। नाश्ते में है आज रोटी एंड मैक्रोनी। चलो दोस्तों फिर नाश्ता करते हैं, फिर मिलता है आपको। तो दोस्तों हमारा मस्त तरह का नाश्ता हो चुका है बढ़िया करके। तो दोस्तों नहाने के लिए पानी गर्म हो गया है, क्योंकि आजकल ठंड का मौसम है तो पानी गर्म करने पड़ता है आजकल। तो चलो मेरा पानी भी गर्म हो गया, अब चलो नहाता हूँ फिर मैं। ये टॉवल आ गया मेरा। Everybody's got some highs and some lows, but all that matters is how you deal with it all. चलो फिर दोस्तों मैं नहाता फिर मिलता आपको। तो दोस्तों मैं अब नहा धो के रेडी हो चुका हूँ बढ़िया करके। बाली पूरे गीले रखे हुए थे। तो दोस्तों अभी अंकित का फ़ोन आया मेरे लिए कि अंकित और मैं अभी जाएंगे बाइक की सर्विस कराने के लिए। चलो चलते फिर बाइक की सर्विस कराने के लिए। तो मैं निकल चुका हूँ घर से। तो दोस्तों पैदल पैदल रास्ते लगाऊँ मैं। अंकित मुझे यहाँ पर चौराहे पे मिलेगा, तो चलो चलते उसके पास, फिर वहाँ पास जाएंगे गाड़ी सर्विस कराने पड़ेगा करके। What you think is what you get. I'll dream big, just watch me get what's mine. I'm sick of all these thoughts that are stuck in my head. I'm sick of wishing I could just forgive and forget. I'm sick of all these thoughts that are stuck in my mind. तो हम यहाँ पे पहुँच चुके गाड़ी की सर्विस कराने के लिए, और गाड़ी यहाँ पे हमने सर्विस के लिए दे दी है। देखते हैं कितना टाइम लगता है सर्विस कराने में। That are stuck in my head. I'm sick of wishing I could just forgive and forget. I'm sick of all these thoughts that are stuck in my mind. I'm sick of all these thoughts that are stuck in my head. I'm sick of wishing I could just forgive and forget. I'm sick of all these thoughts that are stuck in my mind. I'm sick of all these thoughts that are stuck in my head. तो दोस्तों हमारी गाड़ी की सर्विस हो गई है, अब चलते हैं सीधा घर पे। काफ़ी टाइम हो गया, 2 घंटे हो गए सर्विस करते करते गाड़ी पे। चलो फिर चलते हैं फिर। I know things only heal with time, so I will strive to be a better man, and I
following my every plan, and you'll slowly fade away with time. I'm sick of all these thoughts that are stuck in my head. I'm sick of wishing I could just forgive and forget. I'm sick of all these thoughts that are stuck in my mind, my mind, my mind. I'm sick of all these thoughts that are stuck in my head. I'm sick of wishing I could just forgive and forget. I'm sick of all these thoughts that are stuck in my mind, my mind. तो दोस्तों अंकित के घर पे पहुंच चुके हम और हमने यहाँ पे गाड़ी पार कर दी। अब चलते सीधे घर पे। काफ़ी टाइम 2-3 घंटे लग गए हुए वहाँ पे। चलो सीधे घर पे चलते फिर। तो दोस्तों यहाँ पर हम पहुँच चुके घर पे और यहाँ पे बज गए 3 और हमारा खाना भी रेडी हो चुका है। तो आज बनाया हमने राजमा चावल एंड हरी सब्जी। तो ये हमारा खाना रेडी हो चुका है, राजमा चावल एंड हरी सब्जी मस्त करके। चलो फिर खाना खाते फिर आपको बताते हैं। तो दोस्तों हमारा खाने पीना मस्त करके हो चुका है और मैं इधर आया हूँ खेतों के साइड घूमने के लिए बड़े करके। तो काफ़ी अच्छा नज़ारा इधर का मस्त करके देखने के लिए बस, क्योंकि आजकल पूरा खाली रखे खेत ना, तो देखने में कुछ और ही मज़ा है इसमें बड़े कर। चलो दोस्तों इस ब्लॉग को करते एंड। आई होप आपको हमारा ब्लॉग पसंद आया होगा तो लाइक करें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें। मिलते हैं आपको जल्द ही नेक्स्ट ब्लॉग में। थैंक यू सो फॉर वॉचिंग। ओके बाय। So I will strive to be a better man, and I will die following my every plan, and you'll slowly fade away with time. I'm sick of all these thoughts that are stuck in my head. I'm sick of wishing I could just forgive and forget. I'm sick of all these thoughts that are stuck in my mind, my mind, my mind. I'm sick of all these thoughts that are stuck in my head. I'm sick of wishing I could just forgive and forget. I'm sick of all these thoughts that are stuck in my mind, my mind, my mind. I'm sick of all these thoughts that are